नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका अपना लंगूर ब्लॉगर और आज मैं आ गया हूं दिल्ली के सबसे इन्फेमस एरिया में जीबी रोड। उफ, कॉर्पोरेट की गुलामी कर करके थक गया यार। कोई छोटा मोटा धंधा बताओ। दूसरे की गुलामी करने से तो कुछ नहीं होने वाला। सोच रहा हूँ पानी पूरी का दुकान खोल लूं, दिन का 4-5 तो कमा ही लूंगा। बताओ यारो कैसा रहेगा। हेलो दोस्तों, ये रोल्स रॉयस मैंने फ्यूजन कार से ली है। आज मैं जा रहा हूँ एल्विश भाई से ड्रैग रेस करने। थैंक यू दोस्तों, आपने मेरी वीडियो वायरल कर दी, 1 मिलियन व्यूज आ गए। अब बोलो, क्या ये कार मैं गिव अवे कर दूं? हाय गाइस, चिंटू ब्लॉगर बोल रहा हूँ। आज ऑटो लेके निकल गए हैं ESBT के लाइन में सवारी ढूंढने। गाइस, स्वागत है मेरे लग्जरी इग्लू में। हैंड बिल्ट बाय रेज, फ्रॉस्टबाइट एंड पुअर डिसीजन मेकिंग। इंसानी लोग वाईफाई एडिक्टेड, गन पत गई उनकी देम ऑफ, बट दे माइट हैव स्नैक्स। Are you getting this? Gotcha. हेलो दोस्तों, जट प्रभजोत भाई, चलो कोई लंबा ट्रिप पे चलते हैं। लद्दाख चलें क्या? फुल एडवेंचर होने वाला है। Cái nọ, nọ tôi không thấy.